बॉडी एकदम रिलैक्स रखनी है, जैसे अपन सोते हैं ना वैसे। Any kind of pain? Okay. हाँ, इतना पैर जाता है आराम से। लूज लूज, क्या हुआ? रिलैक्स हो गया, अच्छा है। रिलैक्स छोड़ देना है। यस। चलो आगे। लूज सो। हाँ, ये स्ट्रेट रहेगा। लूज, हाथ पीछे। ये इतना ही जाता है क्या? अच्छा ठीक। लूज। ब्रीद आउट। ओके, सामने देखना है। वन टू थ्री, पूरा छोड़ दो ढीला। 1 2 3, एकदम रिलैक्स। पीछे पीछे रिलैक्स। टाइट रखा है हाथ भाई। आई डोंट नो अंदर हुआ होगा तो पता नहीं। लूज लूज लूज। थोड़ा सा और आगे। हाँ, छोड़ना नहीं, ठीक है। Let me know how do you feel. फीलिंग गुड, अच्छा लग रहा है अभी। अच्छा लग रहा है। रिलैक्स लग रहा है। ओके और बहुत जगह से फूटा है ऐसा लग रहा है, पर अच्छा लग रहा है ऐसे। ओके। फर्स्ट टाइम था मेरा, तो लाइक बहुत नया नया ऐसा लग रहा था, बट अच्छा था एक्सपीरियंस जो भी था, अच्छा लगा। ओके, Thank you थैंक यू so सो मच। थैंक यू।